الفوت فوج البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاصئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا وجعلناها رجوما للشياطين وأعطنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من القيد كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا
وإليه النشور. صدق الله العلي العظيم. In the name of Allah, the very merciful, the all merciful. Glorious is the one in whose hand is the kingdom of the whole universe, and he is powerful over everything. The one who created death and life so that he may test you as to which of you is better in his deeds, and he is the Almighty, the most forgiving. Who has created seven skies, one over the other, you will see nothing out of proportion in the creation of the Rahman, the All-Merciful Allah. So cast your eye again. Do you see any rifts? Then cast your eye again and again, and the eye will come back to you, abased in the state of weariness. And we have decorated the nearest sky with lamps and have made them devices to stone the devils, and we have prepared for them the punishment of hell. And for those who disbelieved in their Lord, there is the punishment of Jahannam, and it is an evil end. When they will be thrown in it, they will hear a terrible sound from it, and it will be boiling, seeming as if it will burst out of fury. Whenever a group is thrown into it, its keeper will say to them, "Had no warner come to you?" They will say, "Yes, a warner had come to us, but we had rejected and said, Allah has not revealed anything to you, only in great error." And they will say, "Had we been listening or understanding, we would not have been among the people of hell." Thus, they will confess their sins, so away with the people of the hell. Surely, for those who have awe of their Lord without seeing him, there is forgiveness and a big reward. Whether you keep your talk secret or make it aloud, we know well what lies in the heart. It is unimaginable that he who created them will not have such a knowledge, while he is the knower of the finest things and the all-aware. He is the one who has made the earth subjugated for you, so walk on its shoulders and eat out of its position, and to him is the resurrection. Have you become fearless of him who is in the sky if he makes you sink into the earth and it starts trembling at once? Sadaqallahu al-aliyyul azim. Salwat. Bar Muhammad wa Ali Muhammad salawat. Baridigar Bulantar Salawa. Iklam ki tarah Khuda ka shukr hai ek khwab ki tabeer karte hain. Khuda ka shukr hai ek khwab ki tabeer karte hain. Sare farshe aza hum matame shabbir karte hain. خدا کا شکر ہے خواب کی تعبیر کرتے ہیں سرے فرش عزا ہم ماتم شبیر کرتے ہیں اور کرم یہ سیدہ زہرا کا ہے بخشش کا پروانہ کہ کرم یہ سیدہ زہرا کا ہے بخشش کا پروانہ خود اپنے ہاتھ سے سینوں پہ ہم تحریر کرتے ہیں خود اپنے ہاتھ سے سینوں پہ ہم تحریر کرتے ہیں اور کرم یہ سیدہ زہرا کا ہے بخشش کا پروانہ خود اپنے ہاتھ سے سینوں پہ ہم تحریر کرتے ہیں اور جلا کر کچھ دیے زیر علم یاد شہیداں جلا کر کچھ دیے زیر علم یاد شہیداں میں زمین فکر کو ہم مطلع تنویر کرتے ہیں زمین فکر کو ہم مطلع تنویر کرتے ہیں اور اگر اقبال کا خودی کا فلسفہ آپ کی ذہنوں میں ہو کہ اٹھا کر اپنے ہاتھوں پر علم عباس غازی کا اٹھا کر اپنے ہاتھوں پر علم عباس غازی کا
बुलंद अपनी खुदी को बरसरे तकदीर करते हैं, बुलंद अपनी खुदी को बरसरे तकदीर करते हैं, और नहीं करते किसी की बात लेकिन दुश्मन ज़हरा, नहीं करते किसी की बात लेकिन दुश्मन ज़हरा, जहां भर में तेरे हर जुल्म की तशहीर करते हैं, जहां भर में तेरे हर जुल्म की तशहीर करते हैं। और ये शेर देखिएगा अज़ल भाई, तो फ़ज़ाइल भी और मसाइल भी दोनों हैं, लेकिन फ़ज़ाइल के पहलू से भी देखिएगा इसको, कि लहू असगर का अकबर का जिगर अब्बास के बाजू, लहू असगर का अकबर का जिगर अब्बास के बाजू, हुसैन अपनी मता से करबला तामीर करते हैं, हुसैन अपनी मता से करबला तामीर करते हैं, और झुलसती धूप की रुत में खुदा के दीन पर साया, झुलसती धूप की रुत में खुदा के दीन पर साया, लुटाकर अपनी चादर वारिसे तकहीर करते हैं, लुटाकर अपनी चादर वारिसे तकहीर करते हैं। और मक्ते का शेर के सलामो मनकबत नौहा कमाल अपना नहीं जैदी, सलामो मनकबत नौहा कमाल अपना नहीं जैदी, जो शाह दी अता कर दें वही तहरीर करते हैं, जो शाह दी अता कर दें वही तहरीर करते हैं। खुदा का शुक्र है ख्वाब की ताबीर करते हैं, सरे फरशे अज़ा हम मातमे शब्बीर करते हैं। और अब इसके साथ ही मैं गुजारिश करूँगा सलाम और मनकबत के लिए जनाब सोहेल चौहान से, कि तशरीफ़ लाएँ और बारगाह मौला में नजराना की दुआ पेश करें, पर मोहम्मद व आल मोहम्मद सल्लल्लाहु दुरूद पढ़ी बाबा से बुलंद फिर भी दुरूद पढ़ी बाबा से बुलंद चार मिसरे आपकी समातों के हवाले करने जा रहा हूँ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से, करबला के हवाले से, उनकी जंग के हवाले से एक मरतबा मिलकर बाबा से बुलंद दुरूद पढ़ दीजिए। इम्तिहाने आशिकी में कैफ पाते हैं हुसैन, इम्तिहाने आशिकी में कैफ पाते हैं हुसैन, इंतहाई मुश्किलों में मुस्कुराते
La fata illa Ali, la saif illa Zulfiqar. La fata illa Ali. La saif illa Zulfiqar. Padhte jaate hain farishte, badhte jaate hain Husain. Imtihane फिर भी दुरूद पढ़िए बाबा जी। वक्त होना चाहिए ना। अच्छा बेहतर बेहतर। मोहम्मद और मोहम्मद बुलंद तर सलावत। चलिए जैसे कि ज़ाहिर सिलसिला ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से वाबस्ता है, हर चीज़ कलाम भी हर रोज़ हमारी खुद ब खुद जो है मौला के हवाले से निकल आते हैं। आज बल्कि थोड़ा सा मेरा जी भी चाह रहा था ये कलाम के, अगर मुझे मौका मिला तो बस आपके नज़र करने जा रहा हूँ कि अता है मौला की। अभी आपने जनाब शायर अहले बैत जनाब हम्माद रज़ी साहब से सुना कि मौला ने इस करबला को कैसे तामीर किया और किया क्यों, क्यों तामीर किया, वो ये कि अता किया उन्होंने, एक अता का सिलसिला वहाँ से जो है वो जारी है, सारी है आज तक वहाँ से जारी है। और ये है कि अपने अपने ज़र्फ की बात है कि जो जो हासिल कर ले, तो अब क्या हासिल करना है, मैं जो मौला बांट रहे हैं मैं उसके हवाले से आपको चंद शार आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। दुरूद पढ़िए बाबा जी। हुसैन बाँट रहे हैं निजात ले जाओ, हुसैन बाँट रहे हैं निजात ले जाओ, कुछ आँसुओं के वज कायनात ले जाओ, हुसैन बाँट रहे हैं निजात ले जाओ। अब आप बताइए कि सौदा कैसा है, बुरा सौदा कैसा सौदा है। कुछ आँसुओं के बज कायनात ले जाओ, हुसैन बाँट रहे हैं निजात ले जाओ। दुरूद पढ़िए बाबा से बुलाने। निजात दे ना सकेंगे फकत ये सो मसला, निजात दे ना सकेंगे फकत ये सो मसला, बहिश्त मार के सीने पे हाथ ले जाओ, बहिश्त मार के सीने पे हाथ
साथ ले जाओ। और ये करबला है ये मौजिज नुमा की बस है, ये करबला है ये मौजिज नुमा की बस्ती है, कफन में इसके लपेटो हयात ले जाओ। और ये शेर जो है मैं यूं ही पढ़ रहा हूँ जैसे लिखा था, और इसमें कोई हील हुज्जत नहीं है इसको, क्योंकि ये अकीदा अकीदे की बात है। एक खुदावंद ताला से भी इंसान गिड़गिड़ा के जो है वो अपनी दुआ का मांगता है, और इसमें गिड़गिड़ाने में यानी उसमें कोई बदतमीजी है क्या है, ऐसी तो कोई बात नहीं है, मगर ये एक अकीदे की बात है। इसको आप लोग जो साहिब फहम व इदराक हैं यहाँ पे गरबी साहब किबला मौलाना की जो मजलिस सुनता है वो इसका जो है असल जो तय में जो बात है वहाँ तक पहुँचेगा, और उसकी जो है कोई गलत मफहूम नहीं निकालेगा। मैं वैसे ही खालिस जिस तरह शायर ने लिखा वैसे पेश करने जा रहा हूँ। तुम्हें खुदा से अगर एक भी नहीं मिलता, तुम्हें खुदा से अगर एक भी नहीं मिलता, मेरे हुसैन के बचपन से साथ ले जाओ, मेरे हुसैन के बचपन से साथ ले जाओ। और कहेंगे मातमी हलकों से लोग महशर में, कहेंगे मातमी हलकों से लोग महशर में, हमें हुसैन की जन्नत में साथ ले जाओ, हमें हुसैन की जन्नत में साथ ले जाओ। और ये मातम के हवाले से एक शेर है, कसम हुसैन की पुरसे में कम ही लगता है, कसम हुसैन की पुरसे में कम ही लगता है, बुलंद जितना भी मातम में हाथ ले जाओ, हुसैन बाट रहे निजात ले जाओ, कुछ आंसुओं के बस कायनात ले जाओ, हुसैन बाट रहे हैं निजात ले जाओ। दूध पर जी बाबा के मुहम्मद।
अश्कों की घड़ी है लोगों। मौला की बांटने का अभी तस्करा हुआ था, कुछ क्या बांटा और हमने क्या लिया। मेरी आंखों में जो अश्कों की झड़ी है लोगों, गमे शबीर की दौलत ये बड़ी है लोगों, गमे शबीर की दौलत ये बड़ी है लोगों। लाशे अब्बास पे ज़ैनब खुले से आई है, लाशे अब्बास पे ज़ैनब खुले से आई है, छुपा लो के कयामत की घड़ी है लोगों, छुपा लो के कयामत की घड़ी है लोगों। सीना अकबर का जो बरछी से हुआ है जख्मी, सीना अकबर का जो बरछी से हुआ है जख्मी, चोट लैला के कलेजे पे पड़ी है लोगो, सुर्ख रूह हो गई तरबियत आगोश रबा, सुर्ख रूह हो गई तरबियत आगोश रबा, मौत से आँख जो असगर की लड़ी है लोगों, लाशे असगर सकीना का संभलना मुश्किल, तीर की नोक जो गर्दन में अड़ी है लोगो, शर्म से शाम के सूरज ने झुका ली आँखें, बिन्त ज़हरा सरे दरबार खड़ी है लोगो, ज़हरा सरे दरबार खड़ी है।
بنت زہرا کی مصیبت نہ سنو محسن سے ایک برچھی ہے جو سینے میں گڑی لوگو ایک برچھی ہے جو سینے میں گڑی ہے لوگو میری آنکھوں میں جو اشکوں کی جھڑی ہے لوگو محمد حضرات التماس ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم و مغفور مولانا سید محمد ظفر نقوی صاحب کو کی روح القدس کو ارسال کریں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين،
واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى محمد ایک اور بلند تر صلوات پڑھ اللهم صل على محمد وعلى محمد قرآن مجید کہ جو کتاب علم و نور ہے قرآن مجید کہ جو دستور حیات و بقا ہے وہ توجہ دلا رہا ہے ارشاد الہی ہے ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب دیکھو اس میں کسی شک کی گنجائش نہیں ہے حقیقت یہ ہے کہ آسمانوں کی خلقت میں اور اس زمین کی خلقت میں اور روز و شب کی تبدیلیوں میں عقل مندوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں ذہن انسانی گزشتہ تقریروں میں میں نے عرض کیا اس طرح بنایا گیا ہے کہ وہ جستجو کی خو رکھتا ہے تلاش جستجو اور آسان کر دوں کھوج ریسرچ جو کچھ اسے نہیں معلوم ہے وہ اسے جاننے کی کوشش کرتا ہے فطرت ایسی بنائی ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے اور پھر بہت سی چیزیں چھپا کر رکھی ہیں اور انسان کو چھپی ہوئی چیزوں کو منکشف کرنے کی خو دے دی اور کہا اب یہ جو چھپا ہوا خزانہ ہے اسے تلاش کرنے کی دوڑ لگاؤ جو جتنا آگے نکل جائے گا اسے اتنا ہی انعام ملے گا اسے کہتے ہیں رب کا انداز تربیت وہ رب ہے اسے خالق نہیں ہے وہ رب ہے پرورش کرنے والا پروان چڑھانے والا امکانات عطا کرتا ہے پھر وہ ان امکانات کو پروان چڑھاتا ہے اگر انسان اپنی فطرت سلیمہ پر قائم رہے تو اس سے زیادہ شیریں سفر کوئی نہیں ہو سکتا حقیقتوں کو تلاش کرنے کا سفر اور حق تک پہنچنے کا سفر آپ سب حضرات مل کر ایک بلند صلوات پڑھ لیں محمد اللہ صلی اللہ محمد وعلی محمد یعنی ساخت اس پورے عالم کی ایسی ہے کہ اس میں علم ہی علم بکھرا ہوا ہے اور ساخت اس انسان کی ایسی ہے کہ یہ اس علم کو اپنے وجود میں سمیٹ سکتا ہے کاش یہ بات محفوظ رہ جائے آپ اس دنیا میں جو حوصلہ مند ریسرچرز ہیں
ان کی ہمتیں بلند ہیں اور تحقیق و جستجو کا ذوق رکھتے ہیں. ان کے سامنے کوئی مسئلہ رکھیے تو وہ یہ نہیں کہیں گے کہ میں نہیں جان سکتا. اگر سچا وہ ریسرچر ہے تو کہہ سکتا ہے کہ میں نہیں جانتا لیکن کوشش کروں گا اور مجھے یقین ہے کہ میں جان لوں گا. یہ جو ذہن اور قلب انسانی کی کیفیت ہے وجدانن, وہ اپنے کو ایسا پاتا ہے کہ اس کائنات میں سورج کی روشنی میں موجود ہر چیز کے بارے میں علم حاصل کر سکتا ہے. اگر ایک عام انسان وجدانن اپنے وجود کو ایسے امکانات اور ایسی صلاحیتوں اور ایسے استعدادات سے مالا مال پاتا ہے کہ وہ ہر شے کے بارے میں معلومات حاصل کر سکتا ہے, علم حاصل کر سکتا ہے, کشف کر سکتا ہے, ڈسکور کر سکتا ہے, تو پھر اس بات میں کسی شک کی گنجائش نہیں ہے کہ خالق متعال کوئی ایسا انسان بھی پیدا کر سکتا ہے کہ جس کو امام مبین کا لقب دے اور اس کے اندر پہلے ہی سے تمام علم کو ذخیرہ کر دے, محفوظ کر دے اور اس کو اس منزل پہ پہنچا دے کہ وہ تمام عالم بشری, تمام ارباب عقول, تمام اولو الالباب کو خطاب کر سکے, سلونی سلونی قبل ان تفقد. اس لیے کوئی بہت انہونی بات نہیں, یعنی کہ مبالغہ ہے, چاہنے والوں نے ایسی روایتیں گڑھ لیں. نہیں, گڑھ لینے کا سوال نہیں پیدا ہوتا, مبالغے کا سوال نہیں پیدا ہوتا. تاریخ کا ایک سچا واقعہ ہے کہ کوئی ایسا بھی تھا جو ایک بار نہیں, دو بار نہیں, تین بار نہیں, بار بار ممبر پہ آتا تھا, کہتا تھا سلونی سلونی, پوچھ لو مجھ سے, پوچھ لو جو پوچھنا چاہو, جو پوچھنا چاہو اس کائنات کے بارے میں یا قرآن کے بارے میں. دونوں دونوں روایتیں ہیں, کائنات کے بارے میں بھی ہیں اور قرآن کے بارے میں بھی ہیں. جو کچھ, یہ دو الفاظ یاد رکھیے گا, ایک لفظ قل ہے, ایک لفظ کن. ایک لفظ قل, ایک لفظ کن. اللہ سبحانہ و تعالی جو کام خود کرنا چاہتا ہے وہ کن کہہ کر کرتا ہے, اور جو چاہتا ہے کہ آپ انجام دیں وہ قل کہہ کر انجام دلواتا ہے. اس کے قل کا مجموعہ قرآن ہے, اس کے کن کا مجموعہ کائنات. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد و علی. اب ایک مومن ہونے کی حیثیت سے, ایک مسلم ہونے کی حیثیت سے, ایک کلمہ گو ہونے کی حیثیت سے, ایک اہل لا الہ الا اللہ ہونے کی حیثیت سے, سب سے بڑا اعزاز ہمارا اور آپ کا اہل لا الہ الا اللہ ہونا ہے. اہل لا الہ, یہ جو اہل کی اضافت ہے کلمہ لا الہ الا اللہ کی طرف, یہ بڑی قیامت کی اضافت ہے. وہ ایک ایسا حوالہ دوں گا کہ آپ حضرات کو حیرت ہوگی. ہمارے یہاں عام طور پر تو یہ رسم نہیں ہے, لیکن یہ دعا حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام مروی اور معثور ہے, اور نجف اشرف کی جن لوگوں نے زیارت کی ہے وادی السلام میں جگہ جگہ پر, یا جہاں اسلامی تہذیب ہے وہاں مقابر میں, قبرستانوں میں یہ دعا لکھی ہوئی آویزہ ہوتی ہے جس میں اہل لا الہ الا اللہ اس ترکیب کی تکرار ہے, اور تقریباً لا الہ الا اللہ کا کلمہ 10 مرتبہ اس میں آیا ہے.
السلام عليكم يا أهل لا إله إلا الله من أهل لا إله إلا الله يا أهل لا إله إلا الله یہ جو دعا ہے ہے تو یہ قبرستانوں میں آویزہ لیکن یہ پڑھنے کے لیے کس کو کہا گیا ہے جو مقبور ہیں جو مدفون ہیں جو مردہ ہیں ان کو یا جو زندہ ہیں ان کو یہ دعا پڑھنی ہے انہیں جو زندہ ہیں اہل لا الہ الا اللہ بننے کی کوشش کیجیے اہل لا الہ الا اللہ بہت عظیم مرتبہ ہے یہ تو جو اہل لا الہ الا اللہ ہیں ان کے لیے بطور خاص یہ ہے کہ وہ قل اور کن کی تطبیق میں زندگی بسر کریں ایک طرف اللہ کا قل سامنے رہے ایک طرف اللہ کا کن سامنے رہے وہ قل اور کن میں اس کے قل اور کن میں تو تضاد ہو ہی نہیں سکتا اور اگر یہ سامنے رہے تو پھر انسان کا علمی سفر بھی اور عملی سفر بھی صراط مستقیم سے ہٹ نہیں سکتا صراط مستقیم پر اس کے قدم ہمیشہ گامزن رہیں گے اور پھر اس کے اندر وہ نور بصیرت پیدا ہو جائے گا کہ دنیا اور اہل دنیا اصل یہ دو چیزیں مقابل کی ہیں اہل لا الہ الا اللہ اور اہل دنیا یہ مقابل کی چیزیں خدا را ہزارے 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 خدا را خدا را خدا را ہم اور آپ اہل دنیا نہ ہو جائیں ہم آپ اہل دنیا نہ ہو جائیں یہ دنیا ہماری ٹھوکروں میں دی گئی ہے ہم اس قسم کے حشرات الارض نہیں ہیں جو زمین کے اندر زندگی بسر کرتے ہیں ہمیں زمین کے اوپر زندگی بسر کرنے کے لیے موقع فراہم کیا گیا ہے دنیا ہماری ٹھوکروں میں رکھی گئی اور دنیا ایک علامت ہے صرف دنیا ایک کلمہ ہے جس میں سب ما سوا اللہ شامل ہے جو کچھ غیر خدا ہے کائنات سب دنیا ہے اور ہمیں اور آپ کو کہا گیا کہ ہمیں اہل لا الہ الا اللہ بننا ہے جو اہل لا الہ الا اللہ بن جاتے ہیں پھر ان کا مرتبہ کچھ اور ہوتا ہے ان کے اختیارات کچھ اور ہوتے ہیں ان کی شان کچھ اور ہوتی ہے ان کے لیے پھر کوئی راز قدرت راز نہیں رہ جاتا اور یہ بات اسی بات کو سمجھانے کے لیے وہ عملی انسان دنیا میں آتے ہیں جو نبوت پہ فائز ہوتے ہیں رسالت پہ فائز ہوتے ہیں امامت پہ فائز ہوتے ہیں ولایت پہ فائز ہوتے ہیں نبوت کے بھی مراتب ہیں رسالت کے بھی مراتب ہیں امامت کے بھی مراتب ہیں اور ولایت کے بھی مراتب ہیں ہر مرتبہ ولایت کے ساتھ ہر مرتبہ امامت کے ساتھ ہر مرتبہ رسالت کے ساتھ ہر مرتبہ نبوت کے ساتھ الگ ابواب علم کھلتے چلے جاتے ہیں انسان جو اپنی عام عمومی قد و کاوش کے ساتھ انکشافات کرتا ہے وہ اپنی جگہ لیکن حق سبحانہ و تعالیٰ جب کسی کو بذریعہ وحی کے یا بذریعہ الہام کے علم عطا فرماتا ہے اور اپنے اسرار قدرت سے آشنا کرتا ہے وہاں کسی قسم کے شک اور شبہ کی پھر گنجائش نہیں ہوتی اور ممکن نہیں ہے کہ وہ شخص مستقبل کے بارے میں بھی کچھ کہے پوری دنیا مل کے چاہے کہ اس کا کہا پورا نہ ہو مگر ہو کے رہتا ہے اگر مستقبل میں ہونے والی کوئی بات بھی کہہ دی تو وہ ہو کے رہے گی
اب یہ جتنی روایتیں فضائل میں اور مصائب میں اور تاریخ میں آپ پڑھتے ہیں, کل تذکرہ آ گیا تھا حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, تعلق سے نزول وحی کا, پہلی وحی, وحی کو لوگوں نے کیا سمجھا, اور پہلی وحی جب نازل ہوئی تو اس کی تفسیر لوگوں نے کس طرح کی, نہ جانے کہاں کہاں سے روایتیں لے آئے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ تو وہ خاندان ہے جو ہمیشہ صاحب اسرار رہا. کوئی نبی رہا ان میں سے تو کوئی وصی نبی رہا, کوئی امام رہا تو کوئی نائب امام رہا, اور کوئی ولی رہا, اور جو بھی رہا, کوئی ولی رہا, کوئی وصی رہا, جو بھی رہا وہ صاحب اسرار الہی رہا. عرب کی تاریخ میں غار حرا میں خلوت گزینی اور حق کوشی کے لیے تفکر کی خاطر دنیا سے دامن سمیٹ کر حق کی خاطر اپنے وجود کو وقف کرنے کے لیے, تفکر اور تدبر کے لیے سب سے پہلے در یتیم آمنہ اور فرزند عبداللہ نے نہیں اعتکاف کیا تھا. یہ نہیں ہے کہ سب سے پہلے وہ غار حرا میں جا کر تشریف فرما ہوئے ہوں, تاریخ گواہ ہے کہ اس سے پہلے ان کے جد محترم حضرت عبد المطلب, وہ بھی ادھر ہلال رمضان نمودار ہوتا تھا, ادھر وہ غار حرا میں جا کے معتکف ہو جاتا. کیا کیفیت ہے, یہ کیا علامت ہے, کعبہ موجود ہے, مسجد الحرام موجود ہے, لیکن اس کے باوجود وہ تنہائی چاہیے جو غار حرا کی تنہائی ہے. اس میں بھی غور و فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اب تاریخ, عام تاریخ دیکھیں گے تو لوگوں نے بعض مورخ کی نیت, جو جس نیت سے لکھے, بعض حضرات نے اس بات کو صرف اس طرح لکھا ہے کہ رسول اسلام پہلے شخص نہیں تھے, بلکہ قریش ان سے پہلے بھی جایا کرتے تھے غار حرا میں عبادت کے لیے. قریش جیسے کہ ایک عمومی بات تھی, جس کا جی چاہتا تھا وہ غار حرا میں چلتا تھا. یعنی جد پیغمبر کا نام لکھنے میں تکلیف محسوس ہو رہی تھی تو کہہ دیا قریش ان سے پہلے جایا کرتے تھے. حالانکہ دوسرے مورخین کے جب بیانات دیکھیں گے تو وہاں صراحت ہے کہ وہ ذات کوئی اور نہیں تھی, اول من تحنث فی غار حراء وہو عبد المطلب, سب سے پہلے جنہوں نے غار حراء میں اختیار کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے عبادت و بندگی و تفکر کے لیے خلوت نشینی, خلوت گزینی, تنہائی, وہ حضرت عبد المطلب کی ذات تھی. اور حضرت عبد المطلب اپنے ساتھ جنہیں لے جایا کرتے تھے, وہ بھی نہ اپنے بیٹوں میں سے ہر ایک کو لے جاتے تھے, نہ اپنے بھائیوں میں سے ہر ایک کو لے جاتے تھے, نہ اپنے گھر کی خواتین میں سے ہر ایک کو لے جاتے تھے. صحیح اور معتبر روایتوں کے ساتھ جو نام مردوں اور عورتوں سے سامنے آئے ہیں, صحیح و معتبر روایتوں سے, وہ یہ کہ حضرت عبد المطلب کبھی کبھی اپنے ساتھ ابو طالب کو لے جاتے تھے, اور جب ان کی آغوش تربیت میں حضرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے تو تو
हुजूर को ले जाते थे, यानी अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलाम, अबू तालिब अलैहिस्सलाम, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जब आ हज़रत तशरीफ़ ले जाते थे तो अपने साथ उसे ज़रूर ले जाते थे जिसको उन्होंने किसी और के हाथ से नहीं खाने खुदा से हासिल किया था। खाने खुदा से जिसे हासिल किया था उसे अपने साथ ले जाते थे, और कोई और शख्सियत थी तो खुद जनाब खदीजतुल कुबरा उम्मुल मोमिनीन से मुतालिक भी रिवायत मौजूद है कि कभी कभी वो भी गार हिरा तक तशरीफ ले जाती थी। तो ये वो चंद रोशन नाम हैं जो तारीख में महफूज रह गए, हालांकि मुखालिफीन ने, मुआनिदीन ने, दुश्मनों ने, अहले दुनिया ने बहुत चाहा कि अहलुल्लाह के तज़किरों पे पर्दे पड़ जाएं, मगर वो कामयाब ना हो सके। तो जनाब अब्दुल मुत्तलिब तशरीफ़ ले जाते थे और पूरे एक महीने तकरीबन, बल्कि तहकीकन वो वहाँ इबादत में मशगूल रहते थे। यही तरीक़ा पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का था। और ये गार हिरा का नाम गार हिरा हुआ क्यों, ये लफ्ज़ हिरा कहाँ से आया? हिरा का ताल्लुक अत्तहर्री लिल्हक, बगैर किसी शायबे के, बगैर किसी मैलान के, बगैर किसी शक और शुभे के हक कोशी, हक की जस्तजू और हक के इंकशाफ के लिए सोचना, फिक्र करना और तदबीर करना, यह तहर्री। और जहां तहर्री का मरकज हो बस समझिए वह है गार हिरा। अब ये मैं जाहिर है कि इसलिए अर्ज कर देता हूं कि जिन हजरात का अरबी का शौक होगा और जस्तजू का शौक होगा तो उनके लिए अल्फाज की तहकीक के वसीले से मानी तक रसाई की राहें खुलेंगी इंशाअल्लाह। तो गार हिरा ये लफ्ज़ भी मानवियत रखता है, हिरा हिरा हैरत से नहीं तहर्री से है, हिरा हक कोशी के लिए अपने कल्ब और जहन को वक्फ कर देना। अच्छा, जब हक कोशी के लिए वक्फ कर देते थे तो हक भी असरार मुनकशिफ फरमाता था। अब आप देखिए, रिसालत का मर्तबा अपना है, नबूवत का मर्तबा अपना है, वही नाजिल होती है उन पर। हमारे अकीदे के मुताबिक हज़रत अब्दुल मुत्तलिब पर कोई वही नहीं नाजिल होती थी, साहिब वही नहीं थे, नबी नहीं थे, रसूल नहीं थे, मगर उस सिलसिले में ज़रूर थे जो सिलसिले औसिया नबी है। चनानचे आपके ऊपर भी कितने असरार मुनकशिफ थे और आपकी ज़ियाते गिरामी तो अपनी जगह, आपके साथ हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम भी तशरीफ़ ले जाते थे कभी कभी गारे हिरा में। किस कदर असरार से आगाह थे हज़रत अबू तालिब, असरार जो मुस्तकबिल में होने वाले वाक़ियात हैं वो उनके लिए आईना थे, आईना। अब मौजू तो जाहिर सी बात है कि बहुत वसी और अमीक है, लेकिन इस मिंबर पर, इस मजमे के सामने उन्हीं मतालिब के वसीले से बात की जा सकती है कि जिससे आपकी रूहें पहले से मानूस हैं, आपके जहन पहले से मानूस हैं, हरचंद के आपने सुने हुए हैं ये वाक़ियात, लेकिन इस जाविये से जब आप सुनेंगे तो मालूम होगा कि ये जहतें भी निकल सकती हैं। जनाब अब्दुल मुत्तलिब, जनाब अबू तालिब, ये वो शख्सियतें हैं कि ये भी हामिले असरार हैं
और इन्होंने जो इजहार कर दिया वो हो के रहा, जो इजहार फरमा दिया, जो ऐलान फरमा दिया वो हो के रहा। जब आगोश हजरत आमिना बिनते वहब में ये नूर कुदसी नमूदार हुआ, जब हजरत खत्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई तो बहुत सी निशानियां अल्लाह की जाहिर हुई, आयात इलाहिया जाहिर हुई, बहुत से असरार मुनकशिफ हुए, बहुत से मुअज्जज़ात रूनुमा हुए। मुख्तलिफ अंदाज से मुख्तलिफ मुअर्रिखीन ने मुहद्दिसीन ने उसे बयान किया है। और वो ख़वातीन के जो जनाब आमिना बिनते वहब के पास थी उस वक्त, उनमें सबसे बड़ी तारीखी शख्सियत तो हज़रत फ़ातिमा बिनते असद की थी। हज़रत फ़ातिमा बिनते असद ने विलादत नूर ख़त्मी मरतबत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आकर एक हैरत व इस्तेजाब से हज़रत अबू तालिब से कहा, अल्लाह ने आमिना को कैसा लाल अता किया है, कैसा हसीन है, कैसा जमील है, कैसा अजीम है, और ऐसा बेटा अता किया है कि जैसे ही उसने रूए ज़मीन पे कदम रखा ऐसा नूर सातिह हुआ, ऐसी रोशनी हुई कि सामने के हिजाबात हटते चले गए, दरमियान में कोई पर्दा न रहा, न पहाड़ न ज़मीने न जमान न मकान, बुसरा तक की इमारतें नज़र आ रही थीं। और उस वक्त जनाब अबू तालिब ने बग़ैर जिब्राइल का इंतज़ार किए हुए अभी विलादत हुई है नूर मुबारक के खत्मी मर्तबत की, और फरमाने तुम जानती हो कि ये कौन बच्चा है? ये बच्चा खातमुन नबीयीन है, नबुवतों का सिलसिला इस पे ख़त्म होगा, ये इमामुल मुरसलीन है, ये तमाम अल्लाह के रसूलों की इमामत करेगा। और याद रखना फातिमा बिनते असद, आज की तारीख याद रखना और गिनती रहना, आज के पूरे 30 बरस बाद तुम्हारी गोद में इसका वसी पैदा होगा। एक बलंतर सलावात पढ़ दीजिए। ये मुस्तकबिल में वाक़े होने वाले वाक़ियात के असरार कौन बयान कर रहा है? कोई नबी नहीं, कोई रसूल नहीं, ना अब्दुल मुत्तलिब नबी हैं, ना अबू तालिब नबी हैं, ना वो रसूल हैं, ना ये रसूल हैं, मगर ये असरार बयान हो रहे हैं तो इसका मतलब ये मसील खिज़र ज़रूर हैं। ये तो मानना पड़ेगा कि ये मसील खिज़र ज़रूर हैं। अब ये तो हमें नहीं मालूम खिज़र इनसे मशवरा करते हैं या ये खिज़र से मशवरा करते हैं, लेकिन मसील खिज़र तो ज़रूर। ये हामिले नबुवत तो नहीं है, ये हामिले रिसालत तो नहीं है, ये हामिले इमामत तो नहीं है, मगर मुमकिन नहीं है कि ये अहले विलायत ना हो, मुमकिन नहीं है कि ये साहिब विलायत ना हो, और मुमकिन नहीं है कि ये अहले ला इलाहा इल्लल्लाह ना हो। एक
सलावात पढ़ लीजिए मोहम्मद वाले। यह अहले ला इलाहा इल्लल्लाह, हजरत अबू तालिब है अहले ला इलाहा इल्लल्लाह। और अगर ये अहले ला इलाहा इल्लल्लाह न होते तो ये मुमकिन न था कि अल्लाह सुबहानहु व तआला ज़ाहरी एतबार से सही नबुवत और इमामत दोनों को इनकी सरपरस्ती में रखता, इनकी हिमायत में रखता। खुदा इससे कहीं बुजुर्ग बरतर है कि अपने नूर के लिए फानूस ऐसा मुंतखब करे। अब जुमला मैं मुकम्मल नहीं करूंगा, आपके ईमानी फिरासत पे छोड़ता हूं। बहुत बुलंद बरतर है खुदा, कादिर हकीम अलीम। वो ये चाहेगा कि उसका नबी कुफर की आगोश में परवान चढ़े, वो ये चाहेगा कि उसका नबी शिर्क के माहौल में परवान चढ़े। और इसीलिए एक जुमला कहूं, अंधे हैं मुअर्रखीन, टूट जाए उनके कलम और टूट जाए उनके हाथ, तब्बत यदा के मुस्तहिक हो जाए। जो फ़ज़ाइल व कमालात व मनाक़िब व हक़ाइक़ का इनकार करते हैं, मिटाने की कोशिश करते हैं, छुपाने की कोशिश करते हैं। अबू तालिब अहले ला इलाहा इल्लल्लाह थे और साहिबे विलायत, इसलिए ये शरफ उन्हें हासिल है अल्लाह सुबहानहु व तआला की तरफ से कि जो कुछ ये करते थे अल्लाह कहता था मैं कर रहा हूँ। आमिना के यतीम को अपनी आगोश में लेकर परवान चढ़ाया, हिफाजत की, हिमायत की, और अल्लाह ने कहा अलम यजिद का यतीमन फावा, क्या हमने तुम्हें यतीम पाया तो हमने सहारा नहीं दिया। देखा कि जाहरी तौर पर इनके पास कोई माल और दौलत दुनिया नहीं है, हजरत अबू तालिब ने अपना सब कुछ लुटा दिया। लुटाया किसने? अबू तालिब ने। कहा अल्लाह ने क्या, वजदक आइलन फअग्ना, हमने तुम्हें नादार पाया तो गनी कर दिया। और फरमाया ये कुरान की आवाज है, और तारीख में नजर कौन आ रहा है सामने? जब ऐसा बाप हो तो बेटा वो होता है जिसे ऐनुल्लाह कहा जाए, यदुल्लाह कहा जाए, जंबुल्लाह कहा जाए, नफ्सुल्लाह कहा जाए। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले। फिर अर्ज कर रहा हूं, नबी नहीं थे, रसूल नहीं थे, मगर अहले ला इलाहा इल्लल्लाह, उनका वजूद कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह था। अपने पूरे वजूद से अहले तौहीद और अहले वहदानियत होने का सबूत हर मकाम पर हजरत अबू तालिब ने फराहम किया है। और गालिबन किसी तकरीर में मैंने अर्ज किया था कि आपके खुतबात और आपका कलाम अगर मुतालआ किया जाए तो कुरान मजीद के नुज़ूल से पहले, कुरान मजीद के नुज़ूल से पहले उनका दीवान और उनका कलाम काफ़ी है मंजूम व मंसूर हकीकत तौहीद नबुव्वत तक पहुँचने के लिए। हकीकत नबुव्वत हो हकीकत तौहीद तक पहुँचने के लिए उनका दीवान काफ़ी है, अशआर और खुतबात जहाँ उन्होंने हक सुबहानहु व तआला का तज़किरा किया है, और
आपके अशआर में बाज़ ऐसे फ़िक्रे हैं जो जूं के तूं क़ुरान मजीद में बाद में नज़र आते हैं, और ये कसीदे सब ने नकल किए हैं, सब ने नकल किए हैं। आपके यहाँ सूरा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास है ना, आयत है कुरान की। अब हज़रत अबू तालिब का कसीदा पढ़िए तो वो कहते हैं कि अऊज़ु बिरब्बिन नास मिन कुल ताइनिन, ये पूरा फ़िक्रा, अऊज़ु बिरब्बिन नास मिन कुल ताइनिन अलैना, हर वो शख्स जो हम पे तान करता है, हम पनाह मांगते हैं उसके शर से किसके पास, रब्बे नास के पास। पूरा फिकरा अऊदो बे रब्बे नास, पूरा फिकरा कुरान मजीद में मौजूद है। और भी फिकरे हैं, जब हजरत अबू तालिब ने न जाने कितने अक्द पढ़े होंगे, लेकिन दो अक्द आपके बहुत मशहूर हैं तारीख में अहमियत रखते। एक अक्द खुद अपना जब पढ़ा था जनाबी बीबी फातिमा बिनते असद से, और एक अक्द वो जो रसूलुल्लाह का पढ़ा था हज़रत खदीजतुल कुबरा से। तो ये दोनों खुतबे मौजूद हैं तारीख में। वो खुतबा जो खुद आपने जनाब फातिमा बिनते असद के साथ पढ़ा था, उस खुतबे का आगाज है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, पहला फकरा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, पूरी की पूरी आयत, और ऐसी अजीम शान आयत जिससे कुरान शुरू हो रहा है, और ऐसी आयत कि जो अमूद दीन अमल है नमाज, उसमें हर रकात में पढ़ना लाजिम। खुदा की कसम दुनिया बोगज़े अहले बैत में अबू तालिब की शान में गुस्ताखियां करती है, हम तो जितनी बार सूरह हम्द पढ़ते हैं अबू तालिब याद आते हैं। नमाज की हर रकात में इधर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यानी क्या घराना है खुदा की कसम। बिस्मिल्लाह कहो तो अली याद आते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कहो तो अबू तालिब याद आते हैं। क्या घराना है, बिस्मिल्लाह कहो तो अली याद आ जाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कहो अबू तालिब याद आ जाते हैं, सिरात मुस्तकीम कहो तो पूरा सिलसिला इस्मत का सामने आ जाता है, अऊज़ु बिरब्बिन नास तक पहुंचो कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास तक तो अबू तालिब याद आ जाते हैं। ए मुसलमान मुअर्रिख, तेरी किस्मत पर, तेरी किस्मत पर अफसोस होता है, दुश्मनी है अबू तालिब में, सोच किस शख्सियत से दुश्मनी ली है। ये घराना अल्लाह अकबर अल्लाह, फिर कह रहा हूं अबू तालिब रसूल नहीं है, नबी नहीं है, मगर अहले ला इलाहा इल्लल्लाह, और इसीलिए अल्लाह ने इन्हें अपने असरार का हामिल बनाया, साहिब कश्फ अबू तालिब, साहिब करामात अबू तालिब, साहिब इनामात इलाहिया अबू तालिब, साहिब मकामात मलकूतिया अबू तालिब, साहिब विलायत अबू तालिब, साहिब शफाअत अबू तालिब। अब ये रिवायत मैं दूसरी मजलिस में पढ़ चुका हूँ, लेकिन जी चाह रहा है कि आपको भी सुना दूँ, एक सलावत पढ़ दे।
हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातु वस्सलाम शहर कूफा में एक मकाम था बहुत वसी, खुला हुआ और बुलंद, जिसे कहते थे रहबा, रहमतुल कूफा। वहाँ तशरीफ़ फरमा थे और मजमा लगा हुआ था और आपका मेंबर नस्ब था और आप ख़ुद बरशात फरमा रहे थे। एक शकी ने चाहा कि दिल मौला अली को ठेस पहुँचे। उसने कहा, या अली, आपकी ये मंजिलत है जहाँ आप फायज हैं, वो भी मंजिलत से मुराद उसकी क्या रही होगी, यानी खिलाफत, जो अली की नज़र में क्या है, मौला की नज़र में क्या है, ये खिलाफत है दुनिया, आपकी टूटी हुई जूती से भी कमतर। कहा, आपकी ये मंजिलत, आप जहाँ फायज हैं और आपके वालिद आतश दोज़ख में जल रहे हैं। अमीरुल मोमिनीन को वाकई ठेस पहुंची। कहा, चुप हो जाओ, वाय हो तुझ पर, ये मुमकिन कैसे है कि बेटा तो कसीम नारो जन्नत हो और बाप जहन्नम है। और उस मौके पर आपने ये इरशाद फरमाया, अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातु वस्सलाम का इरशाद, कि अगर रोज़ क़यामत अबू तालिब इस कुरे अर्ज़ के इस दुनिया के तमाम गुनहगारों की शफ़ात करें तो बईद नहीं है कि परवरदिगार उनकी शफ़ात से हर हर गुनहगार को बख्श दे। कौन? रसूलुल्लाह नहीं, अमीरुल मोमिनीन खुद नहीं, हज़रत ज़हरा नहीं, हसन हुसैन नहीं, ये जनाब अबू तालिब का मरतबा है, ये जनाब अबू तालिब का मरतबा है। उसके बाद फरमाया कि अबू तालिब को परवरदिगार वो नूर अता करेगा रोज़े क़यामत कि तमाम खिलकत उनके नूर से, उनके नूर के आगे बेनूर हो जाएगी सिवाय पांच अनवार के, सिवाय नूर मोहम्मद व अली व फातिमा व हसन व हुसैन, ये नूर मुमताज़ होंगे, ये नूर दरख्शा तर होंगे, लेकिन अबू तालिब के नूर के आगे और कोई नूर ऐसा नहीं होगा, कोई शख्सियत ऐसी नहीं होगी जो नुमाया हो सके। यह नूर है अबू तालिब। अगर अबू तालिब का वजूद इतना नूरानी ना होता तो उनकी आगोश में दो दो नूर परवान ना चाहते। हाँ, ये सब बयान भी इसलिए ज़रूरी है ताकि हजरात तारीख भी दुरुस्त करते रहें, तारीख दुरुस्त करते रहें, एतिकाद दुरुस्त करते रहें, नूर के सर चश्मों से रिश्ते रखें, अहले ला इलाहा इल्लल्लाह को पहचानें। अबू तालिब अहले ला इलाहा इल्लल्लाह, दुनिया चाहती थी कि वो कलमा पढ़े, माशाल्लाह माशाल्लाह, चश्मे बद्दूर। जिसके सुल्ब में ईमान और इस्लाम रहा हो, जिसके जिसके सुल्ब में ईमान और इस्लाम रहा, जिसके पुश्त में ईमान और इस्लाम रहा, उससे कह रहे हैं कि आप कलमा पढ़ लीजिए। जिसका सुकूत बयान हो और जिसकी तकरीर कुरान हो, उस शख्सियत की कोई सनाखानी कर सकता है? जिसका सुकूत बयान हो, जिसकी तकरीर कुरान हो। मैं अर्ज कर चुका, हवाला दे चुका ना, कि जब खुतबा दिया तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन का अल्हम्दुलिल्लाह कुरान है या नहीं। जिसका सुकूत बयान हो, जिसकी तकरीर कुरान हो, वो अहले सुखन अहले ला इलाहा इल्लल्लाह अबू तालिब है।
जिसकी ज़बान मुबारक से न जाने कितने असरार मुनकशिफ हुए। मुनजुमला उनके एक ये था कि जब रसूलुल्लाह की विलादत हुई तो उसी वक्त फरमा दिया ये आखिरी रसूल हैं, ये खातमुन नबीयीन हैं, ये इमामुल मुरसलीन हैं, ये सैयदुल मुरसलीन हैं, ये सादिक व अमीन हैं, और इनका जानशीन, इनका वसी, इनका वली फातिमा बिनत असद पूरे 30 बरस के बाद तुम्हारे आगोश में आएगा, तुम उसकी माँ बनोगी। ये उस वक्त इरशाद फरमा रहे हैं। और जहां इल्म होता है, इल्म का इजहार एक एक अदा से होता है। उस दौर में इंतहाई, जिसे कहना चाहिए कि मसाइब व आलाम के दौर में भी हजरत अबू तालिब का इत्मीनान बताता था कि कौन साहिब असरार है, कौन साहिब इल्म है, कौन साहिब विलायत है और कौन अहले ला इलाहा इल्लल्लाह है। इसलिए बस इख्तिताम पर आज ये एक जुमला छोटा सा कह दूं, हमारे शुआरा, हमारे उदबा, हमारे खुतबा उमूमन ईमान साबित करने पर बड़ा वक्त सर्फ करते हैं और दलीलें लाते हैं। हज़रत अबू तालिब मोमिन थे, ईमान ले आए थे, उसकी ये दलील है, ये दलील है, ये दलील है। अफसोस की बात है, ये सब वक्त का ज़ियां है। और ये बहस करना कि हज़रत अबू तालिब ईमान ले आए थे या नहीं लाए थे, ये सूए अदब है, ये जसारत है, ये गुस्ताखी की बातें, ये गुस्ताखी की बातें, ये सूए अदब है महज़र हज़रत अबू तालिब ने। आप उसके ईमान पर सवालात उठाएं जो इनको भी वली न समझता हो। ये साहिब विलायत थे और साहिब शफाअत थे, ये साहिब विलायत थे और साहिब शफाअत थे, ये साहिब विलायत हैं और साहिब शफाअत हैं। एक सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद क्या घराना है कि बाप की जबान से जुमला निकला अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन तो कुरान में आ गया, बेटे की जबान से जुमला निकला इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन तो कुरान में आ गया। अब ये तो मुकर्रर अर्ज कर चुका हूँ आपके सामने, अब दामन वक्त में गुंजाइश नहीं है, इसलिए कि ये मजलिसें अय्याम मुहर्रम की मजलिसें हैं। आज 5 मुहर्रमुल हराम है। अहले दुनिया ने अहलुल्लाह के साथ हमेशा दुश्मनी बरती है। अबू तालिब के घराने के साथ तो जैसे खास दुश्मनी थी, अहले दुनिया, अहले सियासत, अहले मकर, अहले जोर व जफा, अहले दगा, इन्होंने क्या क्या अज़ियतें नहीं पहुँचाईं अल्लाह वालों को, और खुसूसियत के साथ खानवादे अबू तालिब को। जबकि खानवादे अबू तालिब ने दुनिया के साथ कोई ऐसा हुस्न सलूक नहीं है जो ना किया हो। खुदा की कसम, हम तो इनके एहसानात, जब अहले दुनिया पे जो इनके एहसानात हैं वो पढ़ते हैं तो उस वक्त भी अश्कबार हो जाते हैं, बेख्तियार आँखों से आंसू बहते हैं। बहुत कुछ तारीख के धुंधलकों में सीरत हज़रत अबू तालिब को छुपाने की कोशिश की गई, लेकिन जो कुछ निशानात हैं बाकी, उलुल अलबाब उन्हीं निशानात के ज़रिए से इस तारीख़ में खोई हुई मज़लूम तरीन शख्सियत को डिस्कवर कर सकते हैं। और इनकी आल ने जो कुछ हमेशा, इन्होंने ग़ुलामों को आज़ाद किया है, कभी किसी को ग़ुलाम बनाने की कोशिश नहीं की। ये और बात है कि इनका हुस्न अखलाक था कि कोई इनका ग़ुलाम हो जाने के बाद आज़ादी चाहता नहीं था, लोग अपनी अपनी आज़ादियों के साथ ग़ुलाम बनते थे।
हुजूर की सीरत यही है। ज़ैद इब्न हारिसा के वाक़यात मशहूर हैं, हज़रत ने ख़रीदा, उसके बाद ज़ैद के वालिद आए लेने के लिए, हज़रत ने कहा आप चाहें ले जाएं, ज़ैद ने इनकार कर दिया हम नहीं जाएंगे, ये मुमकिन नहीं है, आप मेरे वालिद हैं बिल्कुल बजा, मगर अब तो हमारे आका ये हैं, हमारे आका ये इसलिए हैं कि इन्हीं से हमें आज़ादी मिली है, आपने हमें ये जिस्मानी वजूद बख्शा, इन्होंने हमें रूहानी वजूद बख्शा। देखिए इन मजालिस में और मकतब अहले बैत में, मकतब गदीर में, मकतब करबला में, हर एक के लिए दर्स है, ग़ुलामों के लिए भी, आज़ादों के लिए भी, मर्दों के लिए भी, औरतों के लिए भी, बच्चों के लिए भी, बूढ़ों के लिए भी, जवानों के लिए भी, हर एक के लिए दर्स मौजूद है, ज़िंदगी बसर करने के लिए, नजात हासिल करने के लिए। आप इनकी सीरतें पढ़ें, कुरान मजीद की तिलावत करें, कायनात का मुताला करें, अपने लिए बेहतर से बेहतर राह और रविश ज़िंदगी का इंतखाब करें। देखें हज़रत पैगंबर ने ज़ैद इब्न हारिसा को ख़रीदा और आज़ाद कर दिया, लेकिन हमेशा ज़ैद उनके साथ रहे। अमीरुल मोमिनीन, न जाने कितने आपने ग़ुलाम ख़रीदे और आज़ाद किए, और जिनको इन्होंने ख़रीद कर आज़ाद कर दिया, हर शख्स उनमें से अपनी जगह एक अजीम और शान तारीख़ रखता है। मीसम तम्मार, कल गालिबन मैंने इशारा किया था एक छोटा सा जुमला, मीसम किसी के ग़ुलाम हुआ करते थे, मीसम को ख़रीदा, आज़ाद किया और उसके बाद उनकी तरबियत की। ऐसे ही एक नाम और है, हज़रत अली इब्न अबी तालिब ने एक ग़ुलाम ख़रीदा था जिसका नाम था जॉन, फिर उसे दे दिया अपने दोस्त, अपने चाहने वाले चहीते अबू ज़र को, इसलिए वो ग़ुलाम अबू ज़र मशहूर हो गए। हाँ, यहाँ दो रिवायतें हैं, दूसरी रिवायत की तरफ भी इशारा कर दूँ ताकि ये ना कहा जाए कि इसकी तरफ नज़र नहीं है। एक रिवायत ये है कि ये जॉन, यही जॉन जो करबला में जॉन थे, ये जॉन जब अबू ज़र इस्लाम नहीं लाए थे, अबू ज़र उस वक्त से उनके ग़ुलाम थे, ये भी एक रिवायत, यानी गोया करबला में जॉन की उम्र कितनी होगी। करबला के शहीदों में सिन के लिहाज से बुज़ुर्ग तरीन जो चंद नाम हैं उनमें से एक जॉन है, यानी गालिबन जॉन की उम्र हबीब इब्ने मज़ाहिर से भी ज़्यादा है, जॉन की उम्र मुस्लिम इब्ने औसजा से भी ज़्यादा है, जॉन की उम्र बुरैर से भी ज़्यादा है। जॉन, एक रिवायत यह है कि हज़रत अबू ज़र के ग़ुलाम थे उस ज़माने से जब अबू ज़र इस्लाम नहीं लाए थे, जब अबू ज़र मुसलमान हुए जॉन भी साथ में मुसलमान हो गए, जब तक अबू ज़र ज़िंदा रहे जॉन अबू ज़र के साथ रहे। दूसरी रिवायत यह कि हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने जॉन को ख़रीदा और अबू ज़र को दे दिया, हिबा फरमा दिया, अबू ज़र के साथ रहे और तारीख़ उसके आगे इसी तरह है। जब अबू ज़र रब्ज़े में थे वहाँ भी जॉन उनकी खिदमत कर रहे थे, अबू ज़र के साथ साथ अबू ज़र के तमाम मुजाहदात में जॉन शरीक रहे। जब अबू ज़र दुनिया में न रहे और रब्ज़े में शहीद हो गए तो जॉन अमीरुल मोमिनीन की खिदमत में वापस आ गए, इमाम हसन मुश्तबा के साथ रहे। जब तक इमाम हसन मुश्तबा रहे, इमाम हसन मुश्तबा की खिदमत में रहे, उसके बाद इमाम हुसैन की खिदमत में आ गए। इमाम हुसैन करबला की तरफ रवाना हुए तो साथ में जॉन भी रवाना हुए। देखिए इन तमाम वाक़यात में, इन तमाम तफसीलात में जो हम तेज़ी से पढ़ देते हैं, किताबों को पढ़िए और ज़िंदगी बसर करने के असरार और आदाब सीखिए, असरार भी और आदाब भी। जब रोज़ आशूरा जंग छिड़ गई, काफ़ी शहीद शहीद हो चुके, तो एक मरतबा जॉन आए। आप अंदाज़ा कीजिए क्या उम्र है जॉन की, अंदाज़ा किया आपने? बुज़ुर्ग तरीन, यानी भवें भी सफ़ेद हैं, सर के बाल सफ़ेद हैं, कमर खमीदा है। आए या हुसैन, या अबा अब्दुल्ला, या अबना रसूलिल्लाह, इजाज़त दीजिए मैं भी
मैं भी आपके ऊपर अपनी जान निसार करूं। ये घराना अल्लाह के औलिया का घराना, इंसान कामिल, इमाम मासूम, हुज्जत हक, सिफ्त नबी, इमाम हुसैन ने कहा जॉन। अब देखिए कहने का अंदाज, कहने का अंदाज, ये नहीं कहा तुम तो गुलाम हो। देखिए अल्फाज, अल्फाज क्या अदब हुसैनी है, क्या अखलाक हुसैनी है। उमूमन गुलाम आकाओं के साथ किस लिए होते हैं? ताकि उनकी ज़िंदगी भी ऐशो इशरत से बसर हो जाए, सुकून से बसर हो जाए। आपने फरमाया या जौन कुंत मअना लिआफियतिक, तुम तो हमारे साथ इसलिए थे ताकि आफियत से जियो। फला तब्तली नफ्सक बितरीकतना, अब तुम हमारी राहो रविश पे चल के अपने को ज्यादा आजमाइशों में ना डालो। अल्लाह अकबर, ये जुमला रोजे आशूरा फरमा रहे हैं, एक गुलाम से फरमा रहे हैं तुम अपने को आजमाइशों में ना डालो। और ये देखो कि तुम तो आफियत कोशी के लिए थे, आफियत कोशी अपनी आफियत से जिंदगी बसर करने के लिए थे। जॉन की आंखों से आंसू उबलने लगे, और अब ये जॉन का अदब है, इतने दिनों तक साया इस्मत में रहे हैं, इतने दिनों तक पाकीजा घरानों में रहे हैं। अजब अंदाज से कहा यबना रसूलल्लाह, ए फर्जंदे रसूल, मुझे मालूम है मेरा रंग सियाह है, मेरा नसब नामा मामूली है, मेरे पसीने से और मेरे लहू से बदबू आती है। यबना रसूलल्लाह, खुदा की कसम मैं उस वक्त तक जुदा नहीं होगा जब तक मेरा लहू आपके लहू में मिल न जाए। आका हुसैन ने इस बूढ़े गुलाम को, इस बूढ़े मुजाहिद को इजाजत दी, और तारीख में है कि उस उम्र में भी जॉन ने निहायत शजाअत के साथ जंग की। और क्या एजाज है, क्या एजाज है, 72 शहीदों में बिनाबर मशहूर, 72 की तादाद मशहूर है, हालांकि शहदाए करबला की तादाद इससे कहीं ज्यादा है। हर शहीद के लाशे पे आका नहीं जा तशरीफ ले जा सके थे, लेकिन वो चंद लाशे, वो गिनती के चंद लाशे जिन लाशों पर आका हुसैन पहुंचे हैं, उनमें से एक जॉन है। यानी वो हुसैन जो अली अकबर के लाश पर गए हैं, वो हुसैन जो हबीब के लाश पर गए हैं, वो हुसैन जो कासिम के लाशे पे गए हैं, वो हुसैन जो अब्बास के लाशे पे गए हैं, वो हुसैन जॉन गुलाम हबशी के लाशे पे आए। और चूंकि जॉन ने कहा था कि मेरा रंग सियाह है, मेरे खून से मेरे पसीने से बदबू आती है, और मेरा नसबनामा मामूली है, आपने उस वक्त रिवायत में क्या रिवायत, अपना रुखसार जॉन के रुखसार, क्या गुलाम नवाजी है, अपना रुखसार जॉन के रुखसार पे रखा और दुआ की, परवरदिगार मेरे महबूब जॉन के चेहरे को रोशन कर दे, परवरदिगार जॉन के लहू में खुशबू भर दे, परवरदिगार जॉन को आले मोहम्मद से मुत्तसिल कर दे। क्या करम हुसैनी है। और बस आखिरी फकरा हुसैन की दुआ है, वो भी किस आलम में दुआ, भूख के आलम में दुआ, प्यास के आलम में दुआ, इस्तिराब के आलम में दुआ। इस्तिराब ज़ाहिरी एतबार से अर्ज कर रहा हूँ, वरना ज़ाहिर है आका हुसैन को कभी कोई इस्तिराब लायक नहीं हुआ। कैसे मसाइब के आलम में दुआ है, यूं भी मासूम की दुआ कभी रद्द नहीं होती, लेकिन मुअर्रिखीन अब यहाँ लिखते हैं, अरबाब मकातिल लिखते हैं, बनी असद के मखतूतात में मौजूद है कि उसी वक्त दुआ मकबूल हुई। वो जॉन जो गुलाम हबशी थे, चेहरा ऐसा दरख्शा हुआ कि जैसे नूर साते हो रहा हो। अब मैं अपनी जबान में यही कहूं कि जैसे कोई हीरे का टुकड़ा रखा हुआ हो और उस पर रोशनी पड़ रही हो, किरणें बिखर रही हो, और खुशबू इस तरह की पैदा हुई कि जैसे मुश्क की खुशबू हो, और
जौन जनाब जौन की तजफीन के लिए जिस वक्त आए हैं बनी असद, उन्होंने जौन को उसी खुशबू से पहचाना। और रिवायत में ये भी है, रिवायात में ये भी है कि जब लाशा वहां से उठा लिया गया और दफन कर दिया गया गंजे शहीदा में, तो एक मुद्दत तक उस मकाम पर खुशबू बाकी रही जहां जिसमें मुबारक जौन शहीद फी सबीलिल्लाह जौन का जिस्म जहां था उस खाक से खुशबू आती रही। यह है अहलुल्लाह की जिंदगी, यह है अहलुल्लाह का जीना, यह है अहलुल्लाह का मरना, यह है अहलुल्लाह की शहादतें। कोशिश कीजिए अहलुल्लाह की फहरिस्त में आपका नाम दर्ज हो जाए। परवरदिगार माबूद हमें कुरान, मारिफ़ कुरान, उलूम कुरान और मारिफ़ अहले बैत से आशना फरमा। परवरदिगार हमारे जवानों बच्चों और उलुल अज़्म अफराद को राज हाय कुदरत से आशना फरमा। परवरदिगार मिल्लत इस्लामिया को उम्मत कुरान और उम्मत अहले बैत और उम्मत थकलैन बना दे। परवरदिगार महबूद रूए ज़मीन पर तमाम इंसान आजमाइशों फितनों वबाओं और बलाओं के घेरे में हैं। परवरदिगार फैज़ान करबला को आम फरमा, फैज़ान गदीर को आम फरमा, फैज़ान विलायत को आम फरमा, फैज़ान इस्लाम और कुरान को आम फरमा। माबूद अपने वली आखिर को इज़्ने ज़ुहूर अता फरमा और उस वली मासूम उस फर्जंद ज़हरा के हाथों से अपनी रहमत और आफत और अदालत का परचम लहरा दे। मातम हुसैन लिपटी हुई कहती थी बात।
Thank you.
Jai Hind, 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 Jai Hind,
Thank you.
Thank you.
Oh, my God.